ټیک دی بس دا صرف دا شو نه خپل خپل دې ټیک دی خو دا غواړي مې کولی دا چې خپل خپل کې مرې و بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم در زخ سو ککی است در زخ سو ککی مبتسا در زخ سو ککی جیسا کہ آپ حضرات کو علم ہے کہ ہماری جماعت کا ہمارے دستور کے مطابق دفعہ نمبر ایک میں نام ہے جمعیت علماء اسلام پاکستان اور ہماری جماعت نے اس دستور کو الیکشن کمیشن میں جمع کروایا ہے اور ہمارے جماعت کے جانب سے جس لیٹر پیڈ پر الیکشن کمیشن سے خط و کتابت ہوتی رہی ہے اس پیڈ کے ماتھے پر جماعت کا نام ہے جمعیت علماء اسلام پاکستان جس فارم رکنیت پر ہماری جماعت کی رکن سازی ہوتی رہی ہے اس فارم پر بھی جماعت کا نام ہے جمعیت علماء اسلام پاکستان مگر ہمارے الیکشن کمیشن نے نہ تو دستور کے دفعہ نمبر ایک کو مد نظر رکھا ہے نہ جس لیٹر پیڈ پر جماعت کے جانب سے اس کے ساتھ خط و کتابت ہو رہی ہے اس کے ماتھے پر جماعت کے نام کو دیکھا ہے نہ ہی رکنیت فارم پر جو نام ہے جماعت کا نہ اس کو خاطر میں لائے ہیں بلکہ 2002 میں الیکشن کمیشن نے جماعت کے نام کو کسی کے خواہش پر جمعیت علماء اسلام پاکستان فضل الرحمن کے نام سے رجسٹر کیا ہے اور پھر آگے جا کر 2008 اور 2013 میں پھر کسی کے خواہش پر ہمارے الیکشن کمیشن نے ان تمام چیزوں کو نظر انداز کرتے ہوئے جماعت کا نام جمعیت علماء اسلام فضل الرحمن رجسٹر کروایا 2013 میں جب مرکزی مجلس عمومی میں ہمارے ایک ساتھی ڈاکٹر عزیز اللہ ساتکزئی نے مولانا کے کندھے پہ ہاتھ رکھ کے ان سے پوچھا کہ حضرت ہمارے غلط فہمی کا ازالہ کریں سننے میں آتا ہے کہ جماعت آپ کے نام پر رجسٹر ہوا ہے اگر جمعیت علماء اسلام پاکستان فضل الرحمن کا کے نام پر ہوگا تو اس کا معنی یہ ہے کہ جماعت مولانا کے نام پر الاٹ کیا گیا ہے جیسے کہ کوئی ملکیت الاٹ ہوتی ہے اور اگر جمعیت علماء اسلام فضل الرحمن ہے تو اس کا معنی گروپ ہے تو آپ ہمارے ذرا غلط فہمی کا ازالہ کریں تو اس مجلس عمومی میں مولانا صاحب نے فرمایا کہ کوئی فضل الرحمن اور ایف نہیں ہے جمعیت علماء اسلام پاکستان ایک جماعت ہے لیکن بعد میں معلوم ہوا کہ 2002 کا رجسٹریشن جمعیت علماء اسلام پاکستان فضل الرحمن کے نام سے تھا اور 2008 اور 2013 کا رجسٹریشن جمعیت علماء اسلام فضل الرحمن کے نام سے تھا جس میں پاکستان نہیں تھا اور جب کوئی ایک سال کی مدت سے ساتھیوں نے ان چیزوں کو محسوس کرتے ہوئے اور رکن سازی اور تنظیم سازی میں
दियानत के फ़ुकदान को उन्होंने महसूस किया और जब इन चीज़ों का खोज लगाया तो बाद में फिर 2018 में जब 13 में ये बात हुई तो 2018 में जो रजिस्ट्रेशन की वो जमीयत उलमाए इस्लाम पाकिस्तान फजल रहमान कर दी। इसमें मौलाना के अपने दस्तखत से ख़त मौजूद है जिसमें उन्होंने ख़ुद जमीयत उलमाए इस्लाम फजल रहमान नाम उस ख़त में दर्ज भी किया है और अपने आप को जमीयत उलमाए इस्लाम फजल रहमान का अमीर भी ज़ाहिर किया है। इसमें हैदरी साहब के दस्तखत से भी ख़त मौजूद है जिसमें वो लिखते हैं जमीयत उलमाए इस्लाम पाकिस्तान फजल रहमान ग्रुप। इसमें मौलाना कमरुद्दीन के नाम दस्तखत से भी ख़त मौजूद है जिसमें वो मुतालबा करता है कि हमें यानी जमीयत उलमाए इस्लाम फजल रहमान को इंतखाबी निशान कलम अलाट किया जाए। तो जब एक साल से हासिल भी जंजो की हुई जी हासिल भी जंजो की नशस्त पे अभी हुआ है उसमें हासिल हाँ अभी जो सेनेट का इलेक्शन हुआ और हमारे एक चमन के साथी गौसुल्ला को टिकट दिया था जो हासिल बिजन जो मरहूम के जगह पे इलेक्शन लड़ रहा था तो उसको भी क्या कलम नहीं उसका वो भी फे पे है यानी सरकारी तौर पे जो टिकट दिया गया तो उस वक्त से फिर जब ये मसला ज़रा ज़्यादा उठा और यहाँ से बलूचिस्तान के साथियों ने उठाया वहाँ KPK में हमारे मौलाना शुजाउल मुल्क साहब और मौलाना गुल नसीब ख़ान साहब और सदर वहीद साहब और इस किस्म के जो सरकर्दा और चीदा साथी थे उन्होंने उठाया तो फिर जा कर के कामरान मुर्तज़ा साहब ने दरख्वास्त जमा की और उसमें मौक़फ़ इख्तियार किया गया कि ये इलेक्शन कमीशन ने अज खुद किया है हालांकि उसमें क्लरिकल गलती है हालांकि मौलाना के दस्तखत से ख़त मौजूद है मौलाना कमरुद्दीन साहब के दस्तखत से जो नायब अमीर है उसके दस्तखत से ख़त मौजूद है जो जनरल सेक्रेटरी है अब्दुलगफूर सैदरी साहब उसके दस्तखत से ख़त मौजूद हैं और उसमें ग्रुप है और अब मौलाना शुजाउल मुल्क साहब ने एक पिटीशन इलेक्शन कमीशन को फाइल करवाई है कि ये क्लरिकल गलती नहीं है बल्कि ये तो बाकायदा रजिस्ट्रेशन है और जब एक नाम से जमात दूसरे नाम पे रजिस्टर किया जाता है तो जनरल काउंसिल की करारदाद की पास करना ज़रूरी है और उस क्योंकि ये दस्तूरी आईनी मसला होता है और हमारे दस्तूर में गालिबन दफ़ा नंबर 5 का ज़ैली शिक नंबर 12 है या दफ़ा नंबर 12 का ज़ैली शिक 5 है मुझे ये याद नहीं है कि हमारे दस्तूर में तरमीम 2/3 अक्सरियत मरकज़ी मजलिस अमूमी से होगी। तो इस वजह से जो ऐलान हाफिज़ साहब के उहदे के ख़ात्मे और फिर रुकनीत के ख़ात्मे की किया गया या मौलाना गुल नसीब ख़ान साहब का या शुजाउल मुल्क का या मेरे बारे में जब हम फजल रहमान में है नहीं यानी ग्रुप में हम नहीं हैं हम जमीयत उलमाए इस्लाम पाकिस्तान के अरकान थे हैं और रहेंगे अब तो हम इस पे सोचेंगे कि क्या हम मौलाना साहब को नोटिस दें कि आपने ये किस दस्तूर के मुताबिक ये रजिस्ट्रेशन करवाया है और आपने क्यों जमात से अपनी इलाहदगी का ऐलान किया ये इस पे अभी तक फैसला नहीं हुआ है लेकिन इस पे गौर करेंगे। मजीद अगर कोई पूछना हो हमने अपने साथियों को हिदायत जारी किए हैं कि हर ज़िले में अगर मैंने तो यहाँ तक कहा है कि अगर हो सके तो हर मस्जिद में रजिस्टर रखा जाए और उस मस्जिद के नमाजियों का
जो जमीयत उलमाए इस्लाम पाकिस्तान के साथ हैं उनकी बाकायदा नाम वल्दियत कौमियत सकूनत उसके जमाती ओहदे पुराने या नए अगर सरकार में कोई ओहदा हो वो उसका शनाख्ती कार्ड और उसका टेलीफोन नंबर और सदर वही साहब ने शायद तजवीज़ पेश की थी कि अगर फोटो स्टेट हो सके और इंशाल्लाह हर ज़िले में हम राबता मरकज़ खोलेंगे। कल तो रोब और शेरानी ज़िले के मुश्तरका तौर पे उन्होंने मरकज़ खोला है और इंशाल्लाह मार्च में शायद लोरालाई में वो हो जाए, मुसाखिल में भी हुआ है और उसकी इफ्तिताह शायद मार्च में हो जाए, इसी तरह लसबेला में होगा इंशाल्लाह, नसीराबाद में होगा और मुख्तलिफ अज़ला में मराकज़ खोले जाएंगे ताकि साथी बाहम मरबूत रहें। और क्योंकि अगर रबत कट जाएगा तो हमें ख़तरा है कि साथी या तो मायूसी के शिकार हो जाएंगे, फ़राइज़ को छोड़ देंगे या जज्बाती बंद करके अपने दायरे से निकल जाएंगे। तो इसलिए साथियों को इन दोनों मुश्किलात से महफूज करने के लिए रब्ता करेंगे। और यही बात जो हमारे केपीके के ज़िम्मेदार साथी जो इस वक्त आप हजरात के सामने बैठी हुई हैं उनके उनका भी यही मौक़िफ़ है कि हम अपने केपीके में भी इसी तारुफ करा दें। पीर आलम जेब शाह हैं, ये एबटाबाद के हैं, मौलाना शुजाउल मुल्क साहब जो जनरल सेक्रेटरी हैं केपीके के रह चुके हैं, मर्दान के हैं। गुलनसीब खान साहब तो आप सबको पता है, सेनेटर भी रह चुके हैं और अमीर भी हैं। और सदर अब्दुल वही साहब जो हैं वो सालार रह चुके हैं, शुजाउल मुल्क हाफिज फजल महबूब साहब हैं, ये भी डॉक्टर शहाब साहब सूबाई आमले के में डॉक्टर शहाब साहब सूबाई आमले के अरकान बहुत सारे खैबर पश्तूनख्वा के हैं। उनका भी मौक़िफ़ ये है कि हम जाएंगे तो यही तरीका अपनाएंगे और इंशाल्लाह तरबियती इज्तिमात का सिलसिला हम शुरू करेंगे बलूचिस्तान की सतह पर भी और खैबर पश्तूनख्वा की सतह पर भी और इंशाल्लाह जमातें तश्कील करेंगे कि वो अगला के दौरे करें। और हमने उनसे ये भी कहा है कि हमारे पास वो रिकॉर्ड पहुंचाया करें 10 खतों समेत ताकि हमारे पास यहाँ क्वेटा में रहे और वहाँ खैबर पश्तूनख्वा के साथियों के साथ पेशावर में रहे। असल में चूंकि अभी तक हम मकाम दावत और राबते में हैं, जमात की शक्ल अभी हमने तश्कील नहीं दी है। अब देखते हैं शुजाउल मुल्क साहब ने जो पिटीशन दायर की है, जब उसके नतीजे होंगे तो उसके बाद हम फिर कोई मशवरा करेंगे कि हमने क्या करना। मौलाना साहब, आपको नहीं लगता कि ये कोई तीसरी कुवत शायद आपका इस्तेमाल कर ले पीडीएम को नुकसान पहुंचाने के लिए? पीडीएम को नुकसान अपने आप से पहुंचेगा, हमसे नहीं पहुंचेगा इंशाल्लाह। क्योंकि मैं साथियों से कहता हूं, पश्तो में कह देता हूं, शिवरक धार ये वो खफल द उर्सो ये वाद। जी कौन नहीं, यानी आप ये बताएं कि इलेक्शन कमीशन दस्तूर को नहीं देखता है, लेटर पैड को नहीं देखता है, रुकन साजी के फार्म को नहीं देता है, टिकट को नहीं, जी टिकट को नहीं देखता है। जिस खत पर मौलाना के अपने 10 खत हैं उसका माते पे और उसके मंदरजात पे नहीं देखता है, तो ये इस्टेब्लिशमेंट किसके साथ है? हम इस वक्त जो इख्तलाफात सामने नज़र आ रहे हैं, ये तो गुज़िश्ता 2-20 साल से जी वाई पे का नाम ले या जी हुकूमत इस्लाम पाकिस्तान हो, इससे कबल जो कंसल्टेशन हुआ कि काफ़ी पुराने इख्तलाफात नज़र आ रहे हैं, लेकिन अचानक पीडीएम के मौके पर इनका सामने आना
क्या मौलाना फजल रहमान इस वक्त दीगर जमातों की जानिब से केले यानी उनको इस्तेमाल किया जा रहा है, इसके नाराजगी यही है या आप लोगों ने अपना रास्ता पहले ही अलग करने का सोच रखा था? आपने मेरे ख्याल में जब धरना था और आज़ादी मार्च के नाम से कराची से रवाना हुए थे तो मैं नसीराबाद में था, आप ही की बिरादरी ने मुझसे पूछा, मैंने कहा जैसे गए हैं उसी तरह आएंगे, उस वक्त क्या था वो आपने नहीं सुना था। और फिर यही जब मैं कराची में था तो हमारे एक साथी हैं हाफिज़ मंसूर साहब जो अभी यहाँ मौजूद हैं हब में, तो उसके घर पे प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, मुझसे पूछा गया कि पीडीएम के बारे में आपकी राय क्या है, मैंने कहा एक ही क़ुव्वत है जिसका हाथ हुकूमत पर भी है और अपोजिशन पर भी है, और मैंने ये भी कहा था कि मुझे मुनासिब नहीं लगता है कि इस्टेब्लिशमेंट के अंदरूनी इख्तलाफात में सियासी ज़ोमा कोई किरदार अदा करे। तो आप क्या समझते हैं कि ये पीडीएम पर हाथ किसका था? मौलाना साहब पीडीएम का क्या मुस्तकबिल आपको नज़र आ रहा है? कुछ भी नहीं है। जो हाल है पीपल्स पार्टी जो है अब वो ये कह रही है कि जो है वो तब्दील आए असम्बली के अंदर यानी वजीर आजम को ही हटाया जाए, जबकि इससे पहले वो कह रहे थे पूरे निज़ाम को हम लपेटते हैं और नए इंतखाबात की जानिब जाए, ये जो तब्दीलियाँ हैं ये क्या जाहिर करती हैं? मेरे ख्याल में ये बात तो आप उनसे पूछें हमसे न पूछें, मैंने तो ये बात कही है कि पीडीएम जो है ये अपोजिशन और इस्टेब्लिशमेंट दोनों मिलकर चक्की के दो पार्टों का किरदार मुल्क के तोड़ने के लिए अदा करेंगी, मैंने ये कहा था। और मैंने ये भी कहा था कि एक ही क़ुव्वत है जिसका हाथ अपोजिशन पर भी है और उसी क़ुव्वत का हाथ हुकूमत पर भी है, और ये भी मैंने कहा था कि ये इनका हर एक इनकी जो मुखासमत है ये बराए मुफाहमत है, कोई हदफ उनका नहीं है कि कोई कौमी मकासद हैं या कोई, आप बताएं कि वो जो कहते हैं जो मिसाक है उनका कि हम इलेक्शन कमीशन को आज़ाद करेंगे, हम अदलिया को आज़ाद करेंगे, हम प्रेस को आज़ाद करेंगे, ये सारी आज़ादियां उनके इम्कान में हैं, आप इसको सच समझते हैं? यह लोगों को बेवकूफ़ बनाने वाली बात है। सोच रही है आपकी जमात जमियत उलमा इस्लाम पाकिस्तान के नाम से रजिस्टर थी और है, मौलाना साहब को खिलाफ आईन इस्लाम के बारे में नोटिस दे, तो नोटिस देने के लिए जो मरकजी मजलिस अमूमी है उससे कितने अरकान आपसे रबते में है और कितना टाइम देंगे उनको नोटिस के लिए? मैंने कहा कि ये हो सकता है, अभी तो नहीं है, जब वक्त आएगा तो फिर हम आपको बता देंगे कि ये नोटिस है, अब हम जारी कर रहे हैं। मौलाना साहब आपने इसराइल को जी मैं कायम हूँ, मैं कभी बातों से फिर गया हूँ, आपको कोई ऐसी तारीख याद है कि मैंने कोई बात की और उससे पीछे हटाऊँ? ये तो मेरी बात कोई आज की नहीं है, ये तो 1989 में जब यासिर अराफात मरहूम पाकिस्तान आ रहे थे और मैं असम्बली में था, और जब चेयर से ऐलान हुआ कि यासिर अराफात आएंगे 24 जून 2019 में और वो मुश्तरका पार्लियामेंट से खिताब करेंगे, तो उस वक्त भी मैंने उस पर एतराज़ उठाया था और मौलाना अब्दुस्सत्तार नियाज़ी साहब उठे और मेरी मुखालफत की और मुझ पर मैक वो जो वो मैक है वो बंद किया, मैंने कहा मैक तो आप बंद करोगे लेकिन मेरे मुंह पे कौन हाथ पकड़ेगा, मैं तो इस हक में हूँ कि बालफोर की जो तजवीज़ थी दो रियासतों की, अब ये कौन सा मंतिक है कि आपको कोई हिस्सा मिले और आप उसको दावे में ढाल दें? तो वो तो बालफोर के तजवीज़ में था कि यरूशलम जो है वो ओपन शहर हो और इसराइल की अक्सरियत मगरबी हिस्से में है वो इसराइली रियासत ऐलान हो और उसको तस्लीम किया जाए, फ़लस्तीन के मशरक़ी हिस्से में फ़लस्तीनियों की अक्सरियत है उसका ऐलान हो और तस्लीम किया जाए, जब 1948 में उन्होंने ऐलान यानी मशरूत होगा ये आप देखें 1948 में उन्होंने ऐलान किया इसराइल ने और यासिर अराफात ने इनकार कर दिया और खुनरेजी शुरू हुई, जब अरब और इसराइल की जंग हुई तो मिस्र के इलाके को भी उसने हथिया लिया, उर्दन को भी उसने कब्ज़े में लिया, फलस्तीन के इलाकों को भी कब्ज़े में लिया और शाम को गोलान की पहाड़ियाँ भी कब्ज़े में ली, फिर हर एक अपने अपने इलाके को छुड़ाने के लिए पापड़ पेलते रहे।
यही तकरीर तो पीडीएम के जलसे में लोग करते हैं। मौलाना साहब, आप माशाल्लाह सारे उलमा बैठे हुए हैं, इस हकूमत ने जो दीनियात की किताबें हैं मुख्तलिफ स्कूलों में उसमें तरामीम की हैं, इस हवाले से आप उलमा क्या कहते हैं कि इस हकूमत को इतना हक है कि वो जिहाद या दूसरे जो दीनी तरामीम हैं उस वो करे? आप बताएं कि ये जो खुनरेजी है ये अमेरिका की ज़रूरत है या इस्लाम की ज़रूरत है? तो अमेरिका की ज़रूरत के लिए कोई जिहाद होता है कि उसकी ज़रूरत को पूरा किया जाए? मैं तो यही कहता हूँ कि खुनरेजी अमेरिका की अपनी ज़रूरत है, और वो कहता है कि दुनिया पर जंग मुसल्लत रखना मेरे वजूद और बका की ज़रूरत है, और अगर अमेरिका पूरी दुनिया को फतह न करें तो अमरीकन चलती पुरती लाशें होंगी, और अगर दुनिया में कोई भी ममलकत अपने फैसले खुद अपनी आज़ाद राय से करें वो मेरा दुश्मन है। तो मैं मौलियों से यही कहता हूँ, कौम परस्तों से भी, कि अगर जंग अमेरिका की ज़रूरत है और मौली उसको नौजवानों की गर्दनी जिहाद के नाम से पेश करते हैं और कौम परस्त जो है आज़ादी के नारे से पेश करते हैं, तो कौम परस्त और मौली अमेरिका की खिदमत करते हैं या इस्लाम और कौम की खिदमत करें, ये किसकी खिदमत है? शुक्रिया। नहीं, कोई शौक हो तो पूछ लें ताकि बता दें, कुछ बात करते हैं तो। अच्छा जी, जनाब शुजाउल मुल्क साहब जो है वो इंशाल्लाह आइंदा तर्जुमानी करेंगे उनके। शुजाउल मुल्क साहब हमारे जो MNA भी रहे हैं और जनरल सेक्रेटरी खैबर पख्तूनख्वा के, तो वो इंशाल्लाह आइंदा मीडिया के साथ राबते में भी रहेंगे, तर्जुमानी भी करेंगे। बाकी एक गुजारिश है कि आज़ाद कश्मीर में जमीयत उलमा इस्लाम ने एक पिटीशन दाखिल की थी और इलेक्शन कमीशन ऑफ आज़ाद कश्मीर ने दोनों जमातों पे दोनों की रजिस्ट्रेशन मनसूख की है, और ये एक ऐसी नज़ीर है कि वहाँ पर भी उन्होंने ये कहा था कि दांदली हुई है। हमारा जो बुनियादी अगर एक नुक्ते में आप समझेंगे तो ये है कि जिस तरह PDM या तमाम सियासी जमातें चाहती हैं कि मुल्क में फेयर इलेक्शन हो, आज़ादाना तौर पर हो, हम चाहते हैं कि हर पार्टी में और खुसूसन जमीयत उलमा इस्लाम पाकिस्तान में भी फेयर इलेक्शन हो, और फेयर इलेक्शन में जैद आता है, बकर आता है, जो भी आता है उसके मुताबिक किया जाए। मौरूसियत के हवाले से हम इसकी मुखालिफत करेंगे, जिस तरह पीपल्स पार्टी में सिर्फ मौरूसियत है, मुस्लिम लीग नून में सिर्फ मौरूसियत है, एक ही ख़ानदान है, नेशनल पार्टी में मौरूसियत है, जमीयत उलमा इस्लाम फे में मौरूसियत है। इस मौरूसियत के हवाले से अजीब बात है कि PDM में जितने लोग हैं, जिस तरह आप फरमा रहे हैं कि जनाब वो जमहूरियत के हवाले से जो है जद्दोजहद कर रहे हैं, तो आप पूरे मुल्क में 2.5 साल से धरना दे रहे हैं कि यहाँ पर फेयर इलेक्शन हो, लेकिन अपनी पार्टी में फेयर इलेक्शन के लिए क्यों नहीं जाते आप? आपके जितने भी लोग हैं, अगर एतजाज़ आसन है, अगर रज़ा रब्बानी है, दीगर लोग हैं वो पीछे खड़े हैं, और बिलावल और आसिफा जो है वो आगे खड़े हुए हैं। इसी तरीके से आप देखेंगे कि राजा ज़फ़रुल्हक है, खाकान अब्बासी है, आसन इकबाल है, ख्वाजा आसिफ है, वो पुराने लोग पीछे खड़े हैं, और मरियम साहब है, उसकी क्या क्वालिफ़िकेशन है सिवाय इसके कि वो शरीफ की बेटी है? इसलिए हम समझते हैं कि अगर ख़ानदानी तौर पे करना है तो फिर PDM जमहूरियत के राग नाला पे फिर ये न कहे कि जी असद। इसी तरीके से अब मौलाना फजल रहमान साहब ने अपने असद बेटे को बनाया, इस वक्त मौलाना वासे साहब कौमी असम्बली के मेंबर हैं, जो मौलाना असमतुल्ला साहब मेंबर हैं, मौलाना अनवर साहब जो 75 साल के मेंबर हैं, लेकिन मौलाना ने असद को अपने बेटे को जो है पार्लिमानी लीडर बनाया। खैबर पख्तूनख्वा के थे मौलाना गुलनसीब साहब, इनको निकाल कर उन्होंने अपने भाई को रखा, डेर इस्माइल खान के अमीर को निकाल के दूसरे भाई को रखा। तो इस ये वो तमाम मौरूसियत थी जिसके खिलाफ हम खड़े हुए हैं। हम कहते हैं कि आप फेयर इलेक्शन कराएँ, मौलाना फजल रहमान साहब आते हैं फेयर इलेक्शन में, ठीक है, कोई और आता है ठीक है, उसके मुताबिक चला जाए। इसलिए हमारा एक ही है जो PDM जो दावा करती है उसको पूरा करें। दूसरी बात मैं अर्ज़ करूँगा कि हमने
कोई एक माह से जो बातें की थी, मैंने आपके सामने मीडिया के आप सारे लोग हैं, मैंने कहा था कि इस्तीफ़ा नहीं देंगे, इस्तीफ़ा ख़त्म हो गया, मैंने कहा था कि लॉन्ग मार्च नहीं करेंगे, मैंने कहा था कि ये सिंध असम्बली नहीं तोड़ेंगे, ये तमाम बातें जो डेढ़ माह दो माह पहले आपके सामने की थी, हम कोई नपेशंगोई करते हैं लेकिन हालात का हमें इदराक था। और आप अब आप देख रहे हैं कि पहले एक होता था आपके फ्रूट चाट जो लोग खाते हैं, एक होता है चना चाट, एक होता है तूक चाट, आगे मैं कुछ नहीं कहूँगा, लेकिन अब आप देखेंगे कि ये सारी के सारी जो मामलात हैं वो सामने आ गए हैं। और फिर एक बिलावल को पीडीएम में वेटो का हक दिया गया है, मौलाना फजल रहमान साहब हमारे भाई हैं लेकिन वो बराए नाम सदर हैं, क्योंकि फैसले तो खुद बिलावल कर रहे हैं, उन्होंने बाई इलेक्शन का फैसला किया और फौरन पूरा पीडीएम को उन्होंने उस पर मजबूर किया, उन्होंने कहा असम्बली में, यानी अगर आप असम्बली में नो कॉन्फिडेंस मोशन लाते हैं तो उसका मतलब ये है कि आपने पूरी इमारत गिरा दी, क्योंकि आप कहते हैं कि ये असम्बली नाजायज़ है तो उस नाजायज़ असम्बली में आप नो कॉन्फिडेंस मोशन लाकर जो नया वज़ीर आज़म लाएँगे तो वो कैसे पाकबाज होगा और कैसे सही होगा। तो इसलिए हम समझते हैं कि जो बातें ये चंद लोगों ने की थी अपने पार्टी के अंदर, और आपका ये सवाल कि पहले आप क्यों नहीं कर रहे थे, एक दोस्त ने कहा बिल्कुल ये बात 2007 से आपको पता है, आप मीडिया में हैं, मौलाना साहब भी तशरीफ़ लाते थे, हमारे डिफरेंसेस सबके सामने थी, लेकिन हम चाहते थे कि मेरे कपड़े घर में धोए जाएं, चौक पे नहीं धोए जाएं। और हमने शूरा में भी बात की, हमने अपने धरना के हवाले से आज़ादी में भी बात की, हमने यहाँ आपका जलसा हुआ था मैं उसमें मौजूद क्यों नहीं था, हालांकि मैं दीगर जलसों में मौजूद रहा था। और फिर नवाज़ शरीफ ने जो बयानिया दिया, मीडिया ने मुझसे पूछा, मैंने कहा ये हमारा बयानिया नहीं है, उसके पादाश में मुझे निकाला गया, निकाला नहीं गया वो इसलिए कि मौलाना बड़े होशियार हैं, चालाक हैं, वो समझते हैं कि इस तरीके से जो आपने सवाल किया कि आपको इस वक्त क्या क्यों निकाल, हम निकले नहीं हैं, अगर हम इस वक्त इस्तीफ़ा देते, अगर इस वक्त हम पार्टी पॉलिसी के ख़िलाफ़ बात करते तो फिर हम मोरद इल्ज़ाम थे। हमने कहा कि क्या नवाज शरीफ साहब जो बीमारी का बहाना बनाकर हमारे आज़ादी मार्च के बेनिफिट के तौर पर उन्होंने अपने तमाम टेस्टों में इस्टेब्लिशमेंट के साथ मिलकर जालसाजी की और लाहौर के सर्विसेज अस्पताल के टेस्ट के बाद वो चले गए, 11 महीने तक रिकॉर्ड पे वो खामोश रहे, 11 महीने के बाद अगर हम आज़ादी मार्च न देते तो नवाज़ शरीफ आज भी सेल के अंदर सड़ रहा होता। इसलिए हमने मौलाना फजल रहमान से गुजारिश की कि हमारे जनरल सेक्रेटरी मौलाना हैदरी साहब ने इजलास में, ये बैठे हुए हैं इजलास में, कहा कि वो माल लगाएंगे और हम जान लगाएंगे, तो हमने कहा कि हमारे वर्करों की जान नहीं ऐसी है कि आप लगाएं। आपने देखा कि पूरे मुल्क से हज़ारों हमारे लोग पहुंचे लेकिन वादे के बावजूद मुस्लिम लीग वाले नहीं आए, वादे के बावजूद जो है वो पीपल्स पार्टी वाले नहीं आए। उसके बाद अब पीडीएम ने 20 सितंबर आप तारीख देखें उसमें एक बाकायदा मुआहदे पे दस्तखत किए हैं और उसमें पैगाम क्या कहते हैं वो मीसाक-ए-पाकिस्तान के नाम से उसमें कहा था कि हमारी ये ऑप्शन है। मैंने उसी दिन कहा था कि सब ने इस पर दस्तखत किए हैं, जरदारी साहब भी उसमें खिताब उसने भी फरमाया, वहाँ से नवाज शरीफ साहब ने भी जो है वीडियो उसके ज़रिए वीडियो लिंक के ज़रिए खिताब फरमाया, लेकिन मैंने उसी दिन मेरा बयान छपा है आपके तमाम अखबारात में, मैंने कहा न ये इस्तीफ़ा देंगे न ये असम्बली तोड़ेंगे न सिंध असम्बली छोड़ेंगे। अब ये तमाम तर फैसलों के बावजूद उन्होंने जो फैसले किए हैं, अब कल जो फैसला आया है कि हम नो कॉन्फिडेंस देंगे, आप लोग मीडिया से ताल्लुक़ रखते हैं कि नो कॉन्फिडेंस पेश करने के बाद, इसका ऐलान करने के बाद पीडीएम का पूरा बयानिया जो वो कहते हैं कि ये असम्बली गलत है और धांधली के पैदावार है, तो फिर आप मुझे ये बताएं कि नो कॉन्फिडेंस आप ला रहे हैं। यही बात हमने मौलाना फजल रहमान साहब को इजलास में की कि अगर ये असम्बली आप कहते हैं गलत है तो आपने सदारत का इलेक्शन इसमें क्यों लड़ा।
और अगर आप सदर बनते तो फिर ये असम्बली ठीक थी, अगर आपका बेटा डिप्टी स्पीकर बनता। ये जो तजादात है, इन तजादात का की तरफ हमने पार्टी के अंदर इशारा किया, पार्टी के अंदर बैठकर हमने बात की, हमें इसकी पादाश में बाहर फेंक दिया गया है। और इसलिए उन्होंने फेंका कि इस वक्त हम कहेंगे लोगों को कि जनाब देखो, हम तो बिल्कुल कामयाब हो रहे थे और इन्होंने हमारे पीठ में छुरा घोंपा। मैं समझता हूं कि अगर मैंने नवाज़ शरीफ साहब के बयानिए के ख़िलाफ़ डट कर ये कहा था कि ये बयानिया मुल्क मिल्लत के ख़िलाफ़ है, और यही बात बिलावल ने की है, यही बात आसिफ जरदारी ने की है, तो मेरे साथ मौलाना शेरानी को क्यों नती करके निकाला तुमने, फिर मेरे साथ मौलाना गुल नसीब को नती करके क्यों निकाला, फिर तुमने मेरे साथ ही मौलाना शुजाउल मुल्क को क्यों निकाला। इसका मतलब ये है कि आप इन चार लोगों से जो वहाँ जाकर आपके इन हवालों से इजलासों में लड़ते रहे थे, आप इनसे जान छुड़ाना चाहते थे, लेकिन ऐसे वक्त में जान छुड़ाना चाहते थे कि सारे वर्करों को कहा जाए कि जनाब इन तहरीक के वक्त इन्होंने हमारा साथ छोड़ा। आप साहब मॉरिशस की आपने बात की है, देखिए मौरूसियत दो बात है। मौरूसियत का ये मतलब नहीं है कि कोई शख्स को पार्टी बना दे, यानी हमारे जब मौलाना मुफ्ती महमूद इस दुनिया से चले गए, बाकायदा इलेक्शन हुआ था, मौलाना उबैदुल्ला अनवर साहब थे, सब ने वोट डाला था। ये और बात है कि बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा की हमारी जनरल कौंसल की तादाद ज़्यादा थी, इसलिए मौलाना फजल रहमान को हमने वोट दिया था, यह मानते हैं हमने। हाँ, जनरल सेक्रेटरी था, अमीर नहीं था, अमीर नहीं था, वो जनरल सेक्रेटरी था। अमीर न मौलाना मुफ्ती महमूद थे और न मौलाना फजल रहमान थे। जब मौलाना फजल रहमान साहब अमीर बनने लगे तो साथियों ने मौलाना शेरानी का नाम पेश किया। तीन दिन तक आपको मीडिया को पता है, सारे यरवाई के उसमें अभी तक मौजूद है फुटेज, तीन दिन तक पेशावर में वो इजलास मौलाना ने रोके रखा और इन मजबूर किया इनको और इन साथियों को कि मौलाना का वापस नाम ले लें, ताकि वो मौलाना फजल रहमान साहब जो है वो बिला मुकाबला ने अपने आप को मुंतखब किया। उसके बाद उन्होंने कहा कि मैं चाहता हूं कि आप एक ऐसे तरमीम लाए दस्तूर में कि मैं ज़िंदगी भर के लिए जो है अमीर बनूँ, उसकी हमने मुखालिफत की। ये तमाम बातें रिकॉर्ड पर है और बाकायदा तौर पर हमने ये बातें की है, लेकिन हम चाहते थे कि मैदान की अगर हमारी लड़ाई है उस अखाड़े के अंदर, मैदान के अंदर थे, हमने मैदान नहीं छोड़ा, हमने पार्टी नहीं छोड़ी। 2007 से लेकर 2020 तक क्वेटा चाली मुझे नहीं दिया, मैंने पार्टी छोड़ी। सेनेट में मुझे नहीं ले गया, मैंने पार्टी छोड़ी। मुझे कोई अहदा नहीं मिला, आप सब शायद है, मैंने पार्टी छोड़ी नहीं, और न आज हमने छोड़ी है और न उनको हम छोड़ेंगे जो पार्टी से हमें निकालने की बात करते जी। मैं कहता हूँ कि मौलाना फजल रहमान साहब को भी आना पड़ेगा इधर, अगर किसी ने वाकई आना है जी, उनके लिए वापसी का दरवाज़ा खुला है।